देखो भैया ये है शीशम के पत्ता। ये है देखो, ये देखो जी, ये शीशम के पत्ता हैं। और ये देखो, ये इतने सारे मुझे धर रखे हैं ला के शीशम के पत्ता। जिसके घर में दूध ना हो रहा हो और जोड़ों में से आवाज आ रही हो घट घट की, ये उसमें काम करते हैं शीशम के पत्ता। कैसा काम करते हैं? जिसके घर में दूध ना हो रहा हो इन्हें खा लो भैया। इन्हें खाने से क्या क्या फायदे होंगे? जिसके जोड़ों में से आवाज आ रही है उसमें आनी बंद हो जाएगी। खाना कैसे? पत्ता तोड़ो, ये फ्री का सौदा। जिसके घर में दूध ना भैया, फ्री का सौदा है, खा लो अपने घर में, तो ला अपना जंगल में तो ला के खा लो, खा छवा छवा। और क्या फायदे इसके? पेट साफ रहे इससे, कैल्शियम की कमी हो जाए पूरी, बहुत चीजों में काम कराए ये